अपने पास आई है आज स्टील कंपनी की FS 3900, ये मशीन है अपने पास। अभी हमने इसको पूरा चेक किया, ये देख लो इसकी गियर असेंबली भी ख़राब है, शाफ्ट भी, हैंडल भी प्रॉब्लम है, कार्बोरेटर में ये देखो तारें लगाई हुई हैं, ये देख लो। तो ऑलरेडी ये पूरी मशीन जितनी है सारी रिपेयर होगी। तो वीडियो अच्छी लगती है लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो।